तो दोस्तों इस गांव में मुकेश अंबानी आते हैं और इस गांव के लोगों को एक चैलेंज देते हैं और उस चैलेंज में लोगों को करना कुछ नहीं होता, बस इस फुटबॉल को पीछे पड़ी जाली में डालना होता है और जो भी इस गेम को जीतेगा उसको मुकेश अंबानी सोने का आईफोन गिफ्ट करेगा। सोने के आईफोन का नाम सुनकर गांव के सारे लोग वहां इकट्ठा हो जाते हैं और एक एक करके उस गेम को खेलने लगते हैं। तो सबसे पहले यह आदमी आता है लेकिन ये भी नहीं जीत पाता और उस गेम को खेलने के लिए एक और आदमी आता है लेकिन वह भी उस गेम को हार जाता है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस गेम को कौन जीतेगा? ये देखने से पहले दोस्तों आप वीडियो को तो पूरी देख लेते हो लेकिन लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज लाइक सब्सक्राइब करके ही जाए। तो दोस्तों फिर एक बहुत ही गरीब परिवार का एक आदमी आता है और वह उस गेम को खेलता है और जीत भी जाता है। फिर उसे मुकेश अंबानी के हाथों से सोने का आईफोन गिफ्ट में मिल जाता है तो वह आदमी बहुत खुश हो जाता है।